एवरीवन, वेलकम बैक टू मम्मास टॉक चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज का जो हमारा टॉपिक है वो हर किसी के लिए इम्पोर्टेंट है, स्पेशली जो माँ बन चुकी है, जिनके छोटे बेबी हैं। और ये हर कोई पेरेंट्स जानना चाहता है क्योंकि ये हर किसी को होता है, यानी कि सर्दी जुकाम खांसी। छोटे बच्चे को जब सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है तो घर में आफत आ जाती है, क्योंकि छोटे बच्चे को, हम जो बड़े होते हैं या बच्चे 5 साल से ऊपर हो जाते हैं, वो सांस लेना मतलब प्रॉपर तरीके से सांस लेने लगते हैं। मेरा कहने का मतलब है कि सर्दी जुकाम में वो सांस ले सकते हैं, यानी कि नाक से तो मुंह खोल के सांस ले सकते हैं, उन्हें थोड़ी जानकारी हो जाती है। लेकिन जो छोटे बच्चे होते हैं उनका ऐसा नहीं हो पाता है। अगर वो जब उनकी जुकाम हो जाती है तो वो नाक से सांस लेना प्रेफर करते हैं, उन्हें नहीं पता कि उनको मुंह से भी वो सांस ले सकते हैं। तो वो इतने ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और साथ के साथ वो फैमिली को भी परेशान कर देते हैं। तो हम जो पेरेंट्स होते हैं वो यही सोचते हैं कि हम बच्चे को दवाई यानी एंटीबायोटिक नहीं दे के कुछ घरेलू उपचार करें। अब देखो, जैसे कि हम लोग हैं, जब भी कभी भी हमें सर्दी खांसी या जुकाम कुछ ऐसे हमें प्रॉब्लम होने लगती तो हमारे गले में खराश होने लगती है, हमें गले में प्रॉब्लम होती है तो हम घरेलू उपचार करने लगते हैं। जैसे गुनगुना नमक का पानी ले लिया, उसके गरारे कर लिए, ऑलमोस्ट बहुत सारी कुछ चीज़ें घरेलू करने लगते हैं। उसी तरीके से बच्चों की बॉडी भी होती है, हमें बच्चों की बॉडी के साथ भी अगर हम घरेलू उपचार करेंगे तो ये प्रॉपर तरीके से टेस्टेड है। मैंने अपने बेबी पे किया हुआ है, बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। क्योंकि मुझे नहीं लगता कि सर्दी जुकाम इट्स वेरी नॉर्मल। अभी जो विंटर आ रहे हैं स्पेशली, इसमें बच्चों को ज़्यादा चांसेस रहते हैं सर्दी जुकाम के लिए। और हम हर बार एक सर्दी जुकाम को लेकर डॉक्टर के पास जाए, उन्हें एंटीबायोटिक टैबलेट्स दें या फिर इंजेक्शन उनके लिए लगे। तो आप ये घरेलू उपचार कीजिए, ये बहुत सहायक है आपके लिए और ये टेस्टेड है। मैंने अपनी बेबी पे ट्राई किए हैं। मैं सर्दी जुकाम और खांसी में बहुत कम चांसेस रहते हैं कि मैं उसको दवाई देती हूँ, मैं घरेलू उपचार ही करती हूँ और बहुत जल्दी नहीं, लेकिन इफेक्ट उससे पड़ जाता है। तो चलिए बात करते हैं कि हमें क्या क्या ऐसा करना चाहिए। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो गाइस प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, साथ के साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, ऐसा होता है कि जब सर्दी जुकाम बच्चों को हो जाता है तो उसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए, मैं आपको पॉइंट्स के हिसाब से चीज़ें बताती हूँ। सबसे पहला जो पॉइंट होता है, आपको ब्रेस्ट फीडिंग यानी कि माँ का दूध। ऐसी सिचुएशन में अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करा रहे हैं, आपने थोड़ा टाइम मिस कर दिया है, आपको ब्रेस्ट फीड हो रहा है, फीडिंग मतलब दूध आ रहा है, तो आप उन्हें ब्रेस्ट फीडिंग कराइए। क्योंकि अभी सर्च के अनुसार ये माना गया है कि ब्रेस्ट फीडिंग में यानी एंटीबायोटिक रहती है, वो सबसे अच्छी दवा रहती है एक बच्चे के लिए। अब अभी सर्च के अनुसार ये भी माना गया है जो बच्चे शुरू से लेके यानी मतलब 1 मंथ से लेके 1 साल के बीच अगर वो माँ का यानी कि ब्रेस्ट फीडिंग करते हैं, और जो बच्चे ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करते, फॉर्मूला या सॉलिड चीज़ें खाते हैं, उनके अकॉर्डिंग जो ब्रेस्ट फीडिंग करने वाले बच्चे होते हैं वो ज़्यादा मजबूत रहते हैं, ज़्यादा ताकतवर रहते हैं, उनमें इम्यूनिटी लेवल ज़्यादा होता है, हार्मोन लेवल भी अच्छा खासा रहता है। तो ये सारी चीज़ें कहने का मतलब है, माँ का दूध एक दवाई के रूप में काम करता है। ऐसे सिचुएशन में आप बेबी को ब्रेस्ट फीडिंग ज़रूर कराइए। पहला पॉइंट आपका ये हो गया। दूसरा पॉइंट आपका हो गया स्टीम यानी कि भाप लेना। ऐसा होता है कि हम भी भाप लेते हैं, लेकिन हम जिस तरीके से भाप लेते हैं उस तरीके से बच्चे को भाप नहीं दिला सकते हैं। तो देखिए, मुझे लगता है कि अगर जो पेरेंट्स होते हैं उनको एक न्यूबिलाइजर जो मशीन होती है वो ले लेनी चाहिए। किसी का बजट नहीं हो पा रहा है तो मैं आपको बहुत सिंपली से उपाय बताती हूँ। अगर आपके घर में गीज़र है तो आप बाथरूम को बंद कीजिए, एक टब को या बाल्टी को, गीज़र यूँ नलका खोल दीजिए, उससे आप बाल्टी में पानी भर लीजिए। उससे क्या होता है, जो पानी से गर्म भाप निकलती है, उस अपने गेट को बंद कर दीजिए और आप बच्चे के साथ आप भी रहें और आपको बच्चे को 5 to 10 मिनट्स अपनी गोद में या अपने पास जैसे भी आपका बेबी उसे खड़े रखिए। उससे क्या होगा, जब बच्चे को गर्म भाप मिलेगी तो उसके जो नोज़ है, जो पार्ट्स हैं, ओपन होने लगेंगे। ठीक है, आप इस तरीके से भी स्टीम दिला सकते हैं। अब बात करते हैं थर्ड पॉइंट की, यानी कि मसाज। अब बात करते हैं कि मसाज किस चीज़ की। आपको एक जो माँ रहती है उसको तो एक जो मैं बता रही हूँ आप ये बहुत सारी चीज़ों में काम आता है और मैं प्रॉपर एक डिब्बी में बना के रखती हूँ। आपको मस्टर्ड ऑयल लेना है, मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल लेना है,
उसमें आपको लहसुन यानी कि लहसुन की कलियाँ छील के अच्छी तरीके से उन्हें चॉप कर लीजिए। गरम तेल लीजिए, आप उसमें गरम मतलब अच्छी तरीके से जो आपका मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल है उसे अच्छी तरीके से पका लीजिए। पकाने के बाद आपको क्या करना है, जो आपने लहसुन की कलियों को जो चॉप किया आपको वो डाल देनी है। उसके साथ साथ आपको आधा चम्मच अजवाइन डाल देनी है। अजवाइन डालने के बाद आपको आधा चम्मच मेथी दाना डाल देना है। ये 3 चीज़ें ऐसे इनको अच्छी तरीके से पका लेना है। अगर आपके पास कलौंजी है तो आप कलौंजी भी डाल सकते हैं। उन सबको अच्छी तरीके से पका लीजिए। जब वो जो हमने मस्टर्ड मतलब मेथी दाना, ये अजवाइन, अदरक डाला है, जो एकदम थोड़ा ब्राउन शेड में जब वो आ जाए तो आप उसे ठंडा होने के लिए रख दीजिए और फिर उसे छान के एक मतलब आप हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको जब भी आपको बेबी की मसाज करनी है चेस्ट पे बैक पे, इन दोनों साइड आपको मसाज करनी है। उस ऑयल को हल्का सा गुनगुना कर लें, जो मैंने आपको बताया है मस्टर्ड ऑयल, उसको हल्का गुनगुना करने के बाद आपको चेस्ट पे और बैक पे हल्का सा रब करना है, यानी कि हल्की मालिश करनी है। गाइज याद रखें दोस्तों कि जब भी मालिश करें पंखा बंद होना चाहिए, हवा नहीं लगना चाहिए, उल्टा इफेक्ट भी डाल सकता है। तो आप कोशिश कीजिए जब भी मालिश करें, बच्चे की मालिश करने के बाद उसे कपड़े पहना दें। 5 से 10 मिनट पंखा या हवा का यूज़ ना करें। इसके बाद बात करते हैं 4th पॉइंट की, यानी कि खांसी। जब सर्दी के बाद कभी कभी ऐसा होता है जैसे ही सर्दी मतलब जुकाम बंद हो जाता है तो हमें खांसी स्टार्ट हो जाती है। मोस्टली ऐसा होता है। अब खांसी के लिए हमें क्या करना है, खांसी के लिए आपको बहुत सिंपल सा तरीका, और आप ये ज़रूर ट्राई कीजिए। आपको तुलसी के पत्ते लेने, 8 से 10 तुलसी के पत्ते लेने हैं। उन तुलसी के पत्तों को अच्छी तरीके से धो लेना है। धोने के बाद आप उन्हें पीसना है, यानी कि आपके पास कुछ भी मतलब मिक्सी में नहीं पीस सकते हैं आप, क्योंकि 8-10 से पत्ते नहीं पीसेंगे। आप उनको क्या करना है, जिससे आप रोटी बनाते हैं उसे अच्छी क्लीन कीजिए। जिस पे रोटी बनाते हैं आप उस पर 8 से 10 पत्ते रखिए, थोड़ा सा 1-2 बूंद पानी डालिए, उसे अच्छी तरीके से आप पीस लीजिए। यानी कि जब पीसने के बाद एक कॉटन का कपड़ा लीजिए या हैंकी, कुछ भी आपके पास हो, जैसे आप कॉटन का कपड़ा लेंगे, उसमें जो आपने तुलसी का पेस्ट बनाया उसको डालें और हल्का इस तरीके से उसे निचोड़ दें और एक कटोरी में बाउल में ले लें। जो तुलसी का रस निकलेगा उसमें आप शहद की कुछ बूंदें मिला लें और आप उन दोनों को मिक्स करके आप अपने बच्चे को दिन में 2 से 3 बार दीजिए। आपकी बच्चे की खांसी में बहुत ज़्यादा आपको राहत मिलेगी। आपको दवा देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। मैंने अपने बेबी पे ट्राई किया। मैं हमेशा जब भी मेरी बेबी को खांसी आती है तो मैं यही देना पसंद करती हूँ। उसके साथ साथ अगर खांसी ज़्यादा है तो मैं आपको सेकंड ऑप्शन ये बताती हूँ, शहद। आपको एक कटोरी में शहद लेना है, 2 से 3 चम्मच आपको शहद लेना है। 2 से 3 चम्मच शहद लेने के बाद आपको शहद को गर्म करना है, यानी कि आपको गैस पे उस कटोरी को रख देना है और शहद को अच्छी तरीके से गर्म करना है। जब शहद अच्छी तरीके से गर्म होने लगे उसमें आपको चुटकी भर नमक डाल देना है, यानी कि सॉल्ट डाल देना है। जैसे ही आप सॉल्ट डाल देंगे शहद में तो शहद फट जाएगा, शहद में बबल्स आने लगेंगे, वो फट जाएगा। जैसे ही शहद फट जाएगा आपको गैस को ऑफ करने के बाद आपको क्या करना है, उसमें कम से कम आधी गिलासी पानी डाल देना है। जैसे इसमें आप पानी डाल देंगे तो वो एक तरीके से सिरप बन जाएगा। ठीक है, आपको ये सिरप बन जाएगा। उससे आप टाइमर जो बच्चे हैं आपका अगर 1 से 4 महीने का बेबी है आप उसे 5 ml दे सकते हैं। ठीक है, यानी कि 2.5 ml दे सकते हैं या 5 ml। ये बिल्कुल भी साइड इफेक्टिव नहीं है। ठीक है, और आप ये दे सकते हैं अगर कोई आपका 8 से 10 साल का बच्चा है उसे आप 10 से 15 ml भी दे सकते हैं। दिन में 2 से 3 बार आप दे दीजिए। ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, इससे आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं कि बलगम की खांसी हो जाती है। बलगम की खांसी तभी ठीक होती है जब बलगम प्रॉपर तरीके से निकल जाता है और बच्चों को नॉलेज नहीं रहती है। ना इन छोटे बच्चों को तो बिल्कुल ही नहीं पता रहता उनका बलगम किस तरीके से हम निकालें। तो आपको क्या करना है, आपको देसी घी लेना है। देसी घी लेने के बाद उसमें आपको सॉल्ट मिलाना है आधा चम्मच, यानी कि आधे चम्मच से भी थोड़ा कम। सॉल्ट मिलाने के बाद आपको क्या करना है, उस देसी घी को आप उसकी बेबी की चेस्ट पे रब करना है हल्के हाथ से और हल्की सी मसाज करनी है। पीठ पे भी दोनों तरफ आपको मसाज करनी है। उसके आधे घंटे बाद बेबी को हल्की सी वोमिटिंग होगी जिसके द्वारा वो बलगम निकल जाएगा। और इसी तरीके से आप बड़े बच्चों के साथ भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप ज़रूर ट्राई कीजिए क्योंकि ये टेस्टेड है और कोई भी इनका साइड इफेक्टिव नहीं है। ये आप अपने बेबी पे ट्राई कीजिए क्योंकि हर बार हम डॉक्टर के पास नहीं जा सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर।